मेरे YouTube चैनल PKM आर्ट एंड फन में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आप लोग को नंबर 17 से ड्राइंग करना बताऊंगा, जो आप लोग के लिए काफ़ी इजी होगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको इस तरह से 17 नंबर लिख लेना है, ठीक है। इसके बाद देखिए तो हम यहाँ पे अब कलर कर रहे हैं, ठीक है। कलर के लिए हम यहाँ पे ऑयल पेस्टर कलर हम यहाँ पे ले रहे हैं, ठीक है। तो कलर के लिए